मैं कुछ नया लेकर आई हूँ, आइए देखते हैं। खांसी के लिए और ठंड के लिए घर में ही बनाइए, बिल्कुल च्यवनप्राश का टेस्ट देगा, बिल्कुल बहुत बढ़िया लगेगा। बच्चे हों या बड़े हों, ठंड लगी हो उनके लिए, खांसी हो बहुत ज़्यादा, उसके लिए बहुत कारगर है ये। हमें चाहिए, देखिए इतनी अदरक चाहिए, इतना ही ये हल्दी चाहिए, है ना, ये बराबर क्वांटिटी में होना चाहिए। उसके अलावा देखिए 3 जायफल है ना, 4 काली इलायची है, थोड़ी सी लौंग है, थोड़ी दालचीनी है और थोड़ा ये पीपली है। 10 रुपए की ले लीजिए, पीपली बहुत है। ज़रा सी ये दखनी मिर्च है, दखनी मिर्च ज़्यादा नहीं थी तो थोड़ी कम डालिए। थोड़ी सी ये काली मिर्च है। इन सब चीज़ों को अभी पहले भूनते हैं। अदरक और अदरक को और हल्दी को नहीं भूनेंगे, अदरक और हल्दी को हम लोग पीस लेंगे, है ना। उसके बाद बताएंगे इसमें क्या करना है। इन सब चीज़ों को, खड़े मसालों को हम लोग अच्छी तरीके से पहले कढ़ाई में भून लेंगे। ठीक, ये सब चीज़ डाल दी है मैंने। इसको नमी निकाल लेंगे इसकी, इसको भून लेंगे अच्छी तरीके से, थोड़ा सा 5 मिनट सिम आंच पे। तेज पे भूनेंगे तो कम भूनिए, 2 ही मिनट भूनिए, ज़्यादा नहीं भूनिए, बहुत हो जाएगा 2 मिनट में। इसकी बस जो सीलन है वो निकालनी होती है हम लोगों को। इसको भूनने के बाद इसको हम लोग हल्दी और अदरक के साथ पीस लेंगे, सब एक संग मिक्सी में। ये सब मसाले भूनकर मिक्सी जार में कर दिए हैं। ये अदरक भी इसी में डाल देंगे हम, और हल्दी भी इसी में डाल देंगे हम, और थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। और उसके बाद इसको हम लोग पीस लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा पानी डाल के। हल्दी अदरक छोटे छोटे काट के डालिएगा मिक्सी में, जल्दी पिस जाएगा। देखिए हमने पेस्ट बना लिया है। और सब गरम खड़े मसाले जो भुने थे वो, और अदरक और हल्दी का पेस्ट बना लिया। अब एक कढ़ाई में हम लोग थोड़ा सा देसी घी डालेंगे। ये देखिए हमने देसी घी डाला है। अब ये पिसा हुआ मसाला इसमें भूनेंगे हम लोग। जब ये खूब भुन जाएगा, घी छोड़ने लगेगा, उसके बाद बताते हैं। अब घी में मैंने ये सारा मसाला डाल दिया। थोड़ा सा मिक्सी में पानी डाल के भी निकाल सकते हैं, इसमें डाल दीजिए। जैसे हम लोग मसाला भूनते हैं सब्ज़ी का, उसी तरीके से ये मसाला भुनेगा इसका। सारे वही मसाले सब अच्छी तरीके से भून लेंगे, जब तक ये पूरी तरीके से घी नहीं छोड़ देगा, पानी नहीं खत्म हो जाएगा। खूब अच्छी तरीके से इसको भूनेंगे। और ये एकदम हम लोगों को च्यवनप्राश का टेस्ट देता है। बच्चे बड़े बहुत टेस्ट मन से खाएंगे। देखिए बहुत बढ़िया बनता है, और ठंड तो लगती ही नहीं है। खांसी और ठंड के लिए बहुत स्पेशल है ये। मैं भूनते समय देखिए ये थोड़ा सा मैं काला नमक ले रही हूँ, ये इसी में डाल देंगे। अब ये इसके साथ अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये ऐसा हो जाएगा। भुनने के बाद एक दूसरे के ऊपर चिपकने लगेगा, घी छोड़ने लगेगा। ये देखिए इसको इतना ही भूनना है। फिर इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने एक प्लेट में इसको निकाल लिया है। अब इसके बाद कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा गरम घी करेंगे। हम लोगों ने कढ़ाई में फिर से देसी घी डाल दिया है, और थोड़ा सा ये इसमें गुड़ डालेंगे हम लोग तोड़ के या काट के चाकू से। गुड़ तोड़ के डाल दिया है इस कढ़ाई में, घी में। पहले घी डाला देसी थोड़ा सा, फिर कढ़ाई में गुड़ डाल दिया है। अब इसको गुड़ को थोड़ी देर ऐसे ही रखेंगे, ये पिघल जाएगा। पिघलने के बाद इसको 1-2 मिनट पकाएंगे। हमारा गुड़ अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है, बिल्कुल पिघल गया है, और ये बढ़िया तरीके से पिघल चुका है।
अब इसमें गुड़ पिघलने के बाद इसमें थोड़ा सा खौल आता है, उसके बाद हम ये मसाला डाल देंगे जो हम लोगों ने पीस के भूना है। फिर इसको हम लोग मिला देंगे। ये मिलाने के बाद काला हो जाए तो घबराइएगा नहीं, पतला इसको चलाते रहना है लगातार गुड़ और मसाले को। जब ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा हलवे की तरह, तभी ये समझिएगा तैयार हुआ है। लग रहा है ना बिल्कुल च्यवनप्राश की तरह। टेस्ट भी च्यवनप्राश की ही तरह आता है। और ये अभी और गाढ़ा होगा, थोड़ा सा और भुनेगा ये इतना भुना है कि ये घी छोड़ने लगा है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितने आराम से ये उठ रहा है। अब इसको निकाल के रख लेंगे, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। फिर इसको चाहे तो आप गोलियां बना लीजिए, चाहे आप इसके लिए वैसे ही आधा चम्मच खाइए सुबह शाम। बच्चों को भी दीजिए, बड़ों को भी दीजिए। ये बिल्कुल ठंड नहीं लगने देगा आपको, और खांसी में तो बहुत ही फ़ायदा करेगा। एक बार बना के ज़रूर देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए कैसा बना है। प्लीज़ आप लोग बना कर देखिए एक बार। सर्दी और खांसी के लिए बहुत बढ़िया है। टेस्ट च्यवनप्राश का बिल्कुल बना है ना, बिल्कुल च्यवनप्राश की तरह बहुत अच्छा बना है। बहुत, देखिए मैं आपको ये टेस्ट करके बताऊंगी। अभी तो बहुत गर्म है, बहुत गर्म है। ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तभी इसकी गोलियां बनाई जाएंगी। वाह यम्मी, बहुत बढ़िया है। बना के देखिए, खा के देखिए, बहुत ही टेस्टी है। बिल्कुल च्यवनप्राश का टेस्ट दे रहा है। इसमें कोई नुकसान की चीज़ नहीं पड़ी है। आप घर में बनाइए, शुद्ध है, कोई नुकसान देने की चीज़ नहीं है। ये बहुत बढ़िया बना है, बहुत बहुत टेस्टी है, बहुत। ये सब गोलियां बना बना के रख लेंगे। एक एक गोली सुबह शाम दीजिए, बच्चे हों या बड़े हों, उनके लिए खांसी सर्दी के लिए बहुत बढ़िया अचूक उपाय है ये। आती है, इसमें ना कोई मिलावट है ना कुछ है, सब घर का है बना हुआ। ऐसे भी बना सकते हैं, जल्दी बन जाएंगे। हमारी गोलियां बनके बिल्कुल रेडी हो गई, तैयार। कितनी अच्छी लग रही है। एक एक गोली सुबह शाम खाइए और बस ठंड से छुटकारा पाइए।